अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों ये हमारा सेकंड वीडियो है ZFK गोट फार्म पे और पहला वीडियो हमने अपलोड किए है। अगर वो किसी ने नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अस्सलाम वालेकुम ईशान भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। ईशान भाई क्या बोलते, खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह, एकदम दुआ है भाई। ईशान भाई क्या तुम्हारा पैटर्न ही है क्या सिर्फ 2 ही बकरे बनाना? जी जी भाई, अपन ऐसे ढेर सारे बकरे ऐसा उतना ही करो जितना आपसे मीन्स अपने से उतना हैंडल होना चाहिए, उतना ही काम करो भाई। हाँ तो वो हिसाब से मैं बस 2-4 उतना ही करता हूँ। ज़्यादा एकदम अभी अंदर आपने और एक जानवर देखे लेकिन अभी अपन शो नहीं कर रहे। हाँ, तो वो हिसाब से जितने होते हैं उतने ही। यार माशाल्लाह दोनों भी एकदम, मैं तो बोलूँगा जो भी वीडियो देखा है ना, स्पेशली अगर आपने करीब के है जी जी तो सामने आके देखिए। जी जी भाई, ये जानवर कैसे लाइव देख के लेने वाले हाँ हैं। लाइव देखिए, देखिए पेटा वगैरह साइज। कभी आया था ईशान भाई आपके पास ये भाई लास्ट ईयर ईद के बाद ही आया था। ये भी ईद के बाद ही आया था जी। माशाल्लाह। अभी कितने दांत पे ये अभी भाई इसने ना मेरे ख्याल से 7वां दांत लगाया है। 8 दांत करने वाला है अभी। तो एक 8 दांत ही पकड़ के चला इस जानवर में। 8 दांत लगाया समझो जानवर। ओके ओके। और इसका ये हाइट वगैरह क्या है इसकी? हाइट तो भाई इसकी 40 रहेगी मेरे को लगा। 40 रहेंगी। तो अपन नाप की वीडियो देंगे पर्सनल में, जो भी चाहिए होगा। जो भी है ना वीडियो हाइट की दांत की वीडियो दे देंगे, ऐसा कुछ ये नहीं है। और वजन वगैरह क्या आएगा इसका? वजन एक 90 प्लस ऊपर ही है, बट अपन 90 प्लस नहीं अंदाजा नहीं, मतलब हाँ। वही मशीन पे वजन नहीं किया हुआ। नहीं 90 प्लस के हिसाब से हाँ। बता रहे हैं। हम तक किसी को बाहर ट्रांसपोर्टेशन वगैरह रहेंगे सब बॉम्बे वगैरह या आसपास का रत्नागिरी वगैरह साइड ऐसे बॉम्बे वगैरह तो जाते ही अपने पास से बकरे जाते ही है ना? जी जी, वैसे कोई इशू नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन कर देंगे। ओके ओके। माशाल्लाह, इस पर गला पट्टी वगैरह हर चीज़ मतलब एकदम लाजवाब है। ये चलो देखिए माशाल्लाह इसकी गला पट्टी फ्रेम वगैरह कुर्बानी के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो अगर किसी को ईशान भाई इसका नाम क्या है? नाम पूछा ही नहीं मैंने भाई। इसका शमशेर नाम है भाई। शमशेर। और उसका जो पहले वाले का जो हमने बताया था टार्जन था, ये शमशेर है भाई। शमशेर है। माशाल्लाह गला पट्टी वगैरह हसीना वगैरह हर चीज़ एकदम लाजवाब है। पंच देखिए कोटा में, कान वगैरह भी एकदम माशाल्लाह है इसके। जी जी। और डाइट वगैरह क्या, खाना कितना है, दाना वगैरह? ये भाई 1.5 किलो से ज़्यादा ही दाना खाता है। 1.5 किलो से फिलहाल तो ईद के हिसाब से चल रहा है। हाँ मेरी डाइट चल रही है पूरी। बाकी हरी पत्ती वगैरह वो तो सब चालू ही रहता है इनका पूरा दिन। हाँ। अभी तो आपको तो मालूम है हरी पत्ती क्या रेट चल रही है। बकरों का शौक खत्म कर दिया हरी पत्ती के रेट ने। और क्या बोले अभी। ठीक है तुम्हें सही में। नहीं माशाल्लाह चीज़ है जानवर, अल्लाह नजर से बचाए। ठीक है, इस घर में तो अपन यही पे एंड करते हैं। देखिए एग्रेशन इसका। ठीक है, तो मैं अब वीडियो यहीं पे एंड करता हूँ। तो जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं ईशान भाई से। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, एंजॉय द वीडियो गाइस।